नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि खरकाटे और मेरा यूट्यूब चैनल मैकेनिक ज्ञान में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज से हम टाटा 407 इंजन हाफ इंजन का सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें कि आज का यह वीडियो है कि इस इंजन में क्या प्रॉब्लम था, किस लिए हमने इसके ओपन किया था। दोस्तों, हमने टाटा 407 इंजन का 5-6 पार्ट बनाया है, जिसमें पम्प नोजल का, टाइपिट सेटिंग का, हेड फिटिंग का, पिस्टन फिटिंग का, ये सारा कुछ दिखाया है। तो दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल मैकेनिक ज्ञान को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा दोस्तों, जो हमारी नई वीडियो आने वाली है, हम जब उसे अपलोड करेंगे तो नोटिफिकेशन के थ्रू आपको मिल जाया करेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना दोस्तों। चलिए हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है बस टाटा 407 की, और इसी का हमने हेड ओपन किया है। तो चलिए देखते हैं, हेड और पिस्टन हमने दोनों ओपन कर लिया है इसमें, और इसमें प्रॉब्लम क्या था। तो चलिए हम ऊपर आ गए हैं। अब देख सकते हैं दोस्तों, ये है 2 नंबर पिस्टन, और सारे पिस्टन देख लें आप, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, जिसमें कि 2 नंबर पिस्टन के ऊपर हल्का हल्का चोट आया हुआ है। अब ये किस वजह से आया है, ये हमारा हेड का वाल हल्का सा बेंड है, और उस बेंड के वजह से पिस्टन के ऊपर चोट आई है। ठीक है, तो चलिए हम ये सारे पिस्टन को रिमूव कर लेते हैं। चलिए हम एक बार हेड को देख लेते हैं। ये है, देख सकते हैं 2 नंबर का वाल, जो कि एकदम क्लीन दिख रहा है, और ये बेंड है, इस वजह से ये पिस्टन के ऊपर चोट आई है। ठीक है, तो चलिए हम सारे पिस्टन को फटाफट ओपन कर लेते हैं, और ओपन करने के बाद देखते हैं इस पिस्टन को। ठीक है, तो दोस्तों जो नेक्स्ट वीडियो होने वाला है वह होगा पिस्टन फिटिंग का। तो देख सकते हैं हमने पिस्टन को ओपन कर लिया है, और उस पिस्टन को दिखाते हैं 2 नंबर, जो कि चलिए हम दोबारा दिखाते हैं। तो ये रहा दोस्तों, जिसमें कि टॉप में देख सकते हैं पूरा का पूरा डैमेज हो चुका है। ठीक है, तो हमने टोटल सारा पिस्टन चेंज करना है, पिस्टन रिंग चेंज करना है, सारा कुछ चेंज करना है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे पिस्टन कैसा फिटिंग करते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, और वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करना। हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय दोस्तों।